गाइस आप लोग इन भाई साहब से मिलिए जो कि चॉकलेट से दुनिया की कोई भी चीज बना देते हैं। लेकिन आज इन भाई साहब को इनकी गर्लफ्रेंड चैलेंज कर देती है। मुझे पता है तुम चॉकलेट से कुछ भी बना लेते हो, लेकिन तुम्हारे अंदर रियल टैलेंट है तो तुम मेरे लिए चॉकलेट से एसटीडी बना के दिखाओ। लेकिन वो देखने में बिल्कुल रियल लगना चाहिए। तो फिर क्या गाइस ये भाई साहब अपनी गर्लफ्रेंड की बात सुन के गुस्से से लाल हो जाते हैं और चॉकलेट से एसटीडी को बनाना स्टार्ट कर देते हैं। इतने भाई